अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वर्ड चैनल में वेलकम करता हूं। और आज आपके लिए लेके आए हैं 10 केजी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, इनकी प्राइसेस और ये कितने ब्रांड बनाते हैं, उन सारे ब्रांड की प्राइस आपको मिलने वाली है जो 10 केजी वॉशिंग मशीन बनाते हैं। सबसे पहले आपके सामने है डॉलन्स का DWT 260 ES 10 केजी। ये तकरीबन 74,500 रुपीज़ का है। अब आ जाती है ओरिएंट की 1150 स्ट्रॉम 10 केजी और प्राइस आपके सामने लिखी है, तकरीबन 50,000 इसकी प्राइस है। अब आ जाती है हायर की HW100 B1 4876 10 केजी, 1,86,000 रुपया इसकी प्राइस है। 10 केजी में हायर का एक और मॉडल भी है HW100 BP14929 S3 10 केजी और इसकी 1,95,000 तक इसकी प्राइस है। इसके बाद डॉलन्स का एक और ये मॉडल है DWT 260C LVS। ये मॉडल याद रखना है, पहले वाले से मुख्तलिफ है। 10 केजी और ये 75,000 रुपये इसकी प्राइस है। इसके बाद कैनवुड, ये भी 10 केजी है, इसकी तकरीबन 68,000 के करीब जो है इसकी प्राइस है। इसके अलावा एक और कैनवुड का मॉडल है और ये भी आप ले सकते हैं, ये भी 10 केजी है और तकरीबन 45,000 प्राइस है। इनके स्पेक्स भी आपको हमारे ही चैनल पे मिल जाएंगे सिंगल वीडियोस के आने वाले दिनों में। इसके बाद सैमसंग है और इसमें T5 260 10 केजी 1,18,000 इसकी प्राइस है। तो ये आप जो नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, इससे भी ख़रीदारी कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी मंगवा सकते हैं। ये सारी सहूलतें आपको मिल सकती हैं। तो व्यूवर्स, ये थी आज की वीडियो जो 10 केजी के हवाले से, जितने ब्रांड भी 10 केजी बनाते हैं पाकिस्तान में फुली ऑटोमेटिक, ये उनकी प्राइस थी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन पुश कर लें। थैंक यू।